एक और बड़ी खबर आपको बता दें, मध्य प्रदेश में 2 और कफ सिरप पर बैन लग गया है। सिरप में तय मात्रा से ज्यादा केमिकल मिला है। छिंदवाड़ा, जहां पर कफ सिरप से अब तक 18 बच्चों की मौत हो चुकी है। मुख्यमंत्री मोहन यादव ने कठोर कार्रवाई के निर्देश भी दिए हैं। और इस पूरे मामले में मध्य प्रदेश ने केंद्र सरकार को पत्र भी लिखा है। सरकार ने ये बड़ी खबर आपको बता दें, लगातार जो बच्चों की मौत के मामले सामने आ रहे हैं, उसके बाद ये एक्शन लिया गया है। तो ये बड़ी जानकारी जो इस वक्त मिल रही है मध्य प्रदेश से, जहां पर 2 कफ सिरप तय मात्रा से ज्यादा केमिकल मिला है और इन्हें बैन कर दिया गया है। कफ सिरप से जो घटना घटी है, हमने इस पर कार्रवाई करते हुए जो तमिलनाडु की फैक्ट्री थी, उस फैक्ट्री की दवाइयों को भी बैन किया और 2 फैक्ट्री की और जानकारी आई है, उनको भी हमने बैन करने के लिए लिखा है। और मैं मान के चलता हूँ कि जहाँ ये दवाइयाँ बनती है वहाँ की दृष्टि से सरकार को भी उनको हमने लिखा और भारत सरकार को भी लिखा कि इनके खिलाफ खासकर तमिलनाडु सरकार ने जो अपनी इस बात को माना कि वहाँ उस फैक्ट्री की जहाँ दवाई बनती थी, वहाँ ये इस प्रकार की चीज़ों को भी पाया गया कि वो आपत्तिजनक थी। हमने अपने स्तर पर जो कार्रवाई की है उसमें कुछ और अधिकारियों को आज मैंने अपनी कठोर कार्रवाई करते हुए कि मानवीय दृष्टि से हम किसी प्रकार की लापरवाही बर्दाश्त नहीं करेंगे। खास करके मानवीय जीवन से जुड़े पक्ष हैं, छोटे बच्चों के लिए अगर ऐसी बात होना ये बहुत दुखद है। मैं स्वयं भी आज छिंदवाड़ा के दौरे पे जा रहा हूँ और शोक की इस घड़ी में मैं कांग्रेस से भी कहना चाहूँगा कि खाली आरोप लगाना सरल है, उनके हल्केपन से ही इस प्रकार की व्यवस्थाओं पे ध्यान भटकता है। अब अपने शासन के अतीत की घटनाओं को याद करें, जब वो कार्रवाई भी नहीं करते थे। हमारी सरकार तत्परता से कार्रवाई करती है और इस नाते से हम संवेदनशीलता के साथ शासन चलाते हैं और हमारा कोई भी सरकारी अमला जहाँ कहीं भी लापरवाही करेगा, हमारी कठोर कार्रवाई होगी। जहाँ भक्ति है हर शब्द में, कथाओं में छुपे हैं दिव्य रहस्य और ज्योतिष देता है जीवन को दिशा। धर्म से जुड़ी हर बातों को जानने के लिए हमारे चैनल स्तुति को सब्सक्राइब करें। चैनल पर जाने के लिए इस लिंक पर क्लिक करें।